रिक्शे में जब मैं बैठी तो मैं सिर्फ़ भगवान को याद कर रही थी। उस समय सिर्फ़ मेरे दिमाग में भगवान चल रहे थे और मैं बस भगवान से ये प्रार्थना कर रही थी कि भगवान मेरे बच्चे को ठीक कर दीजिए। और छठ माँ से प्रार्थना कर रही थी कि आप प्लीज़ ठीक कर दीजिए, सूप चढ़ाएँगे। मतलब जो भी मेरे समय उस समय दिमाग में आ रहा था, मैं वो भगवान से बातें कर रही थी। इतने में जो मेरे साथ बैठी हुई थी एक्स पर्सन, वो बोलती है, "तुम ऐसे क्यों कर रही है?" अब आप सोचिए कि मेरे दिमाग में उस समय क्या चल रहा और वो क्या बोल रही है। मेरा दिमाग एकदम ख़राब हो रहा था। मन तो कर रहा था कि कुछ धक्का मार दूँ, सच बोल रही हूँ। मगर फिर मैंने अपने आप को उस बात को इग्नोर करते हुए आगे बढ़े। फिर वहाँ से हम लोग स्टेशन तक पहुँचे, वहाँ से हमने कार बुकिंग की, फिर मुंगेर पहुँचे। वहाँ पहुँच कर के मैंने जहाँ पे बच्चे की इलाज हो रही थी, वहाँ पे गई। वहाँ पे मुझे समझ में नहीं आया कि वहाँ किस बच्चे का इलाज हो रहा है।